Look at this Maruti Ciaz guys, this is fully customized, painted and बॉडी किट के साथ इंस्टॉल्ड है। फ्रंट में एलईडीज़ वगैरह इंस्टॉल्ड है, नीचे फॉग लैंप्स वगैरह हैं, फ्रंट की ग्रिल ब्लैक पेंटेड है और आपके अलॉयज़ वगैरह देख सकते हो, साइड स्कर्टिंग्स वगैरह लगी 50% इसके टिंटेड हैं ग्लासेस और पीछे आपकी बॉडी किट भी लगी हुई है और पीछे का लुक देखो भाई 4 एग्जॉस्ट के साथ 4 फिगर एग्जॉस्ट लगे हैं भाई। अलॉयज़ चेकआउट करो गाड़ी की गोल्डन कलर इस पेंट स्कीम के साथ कैसे लग रहा है, पेंट फ्रेश बताओ कैसी है। और इसमें गाड़ी में लगे हुए लो प्रोफाइल टायर्स आप देख सकते हो 17 इंचेस के 205/45 के लगे हुए हैं और अलॉयज़ का कलर एकदम ब्रॉन्ज बिल्कुल मैच कर रहा है। कैसी लगी? बढ़िया।